30 रुपए की ये आपको एंड्रॉयड की केबल मिलने जा रही है। 2 in 1 आईफोन भी है, एंड्रॉइड भी है, ओनली 30 रुपए की। 80 रुपए की ये हैंड फ्री मिलेगी। पूरे मीटर की केबल है और पैसे हम कितने ले रहे हैं? 45। हार्ड रोड पे लोग 100 रुपए की केबल बेचते हैं। टॉक लॉट ये चार्जर है सिर्फ और सिर्फ 130 का आपको मिल रहा है जी। 3 in 1 ये केबल मिलेगी व्यूवर्स आपको, जो कि सिर्फ और सिर्फ पूरे पाकिस्तान में MK मोबाइल से मिलेगी। जो बंदा लेके जाएगा वो याद करेगा। जो सस्ते एयरबड्स ढूंढ रहे हैं 750 रुपए। कभी ना खराब होने वाली केबल मिलने जा रही है 45 रुपए में आईफोन की ओरिजिनल केबल। पूरे हार्ड रोड से 45 की केबल ले आए, हमसे आके फ्री ले जाए। 90 रुपए में ये आपको स्टॉक लॉक के अडॉप्टर मिलने जा रहे हैं। 550 रुपए का लिथियम बैटरी के साथ कभी ना खराब होने वाला पावर बैंक आपको मिलने जा रहा है जी। ये है वायरलेस पावर बैंक, फ्री होम डिलीवरी दे देंगे। जब तक इंसान है ना तब तक ना खत्म होने वाला ये कारोबार है। पे एक चीज आप हमसे 50 की लेते हैं तो 100 की बिकती है।